एक शरारती पप्पी था जो गली में सबको परेशान करता था। कभी बच्चों के टॉयज ले जाता, कभी लोगों पर भौंकता और काटने की कोशिश करता। लोग उससे डरते और उससे दूर रहने लगे। एक दिन वो भागते भागते फिसल गया और नाली के पास गिर गया। पप्पी बाहर निकल नहीं पा रहा था। उसने हेल्प के लिए इधर-उधर देखा, पर सब लोग उसे इग्नोर करके चले गए, क्योंकि वो हमेशा सबको परेशान करता था। तब पप्पी को समझ आया कि अगर वो सबके साथ अच्छा रहता तो आज कोई ना कोई उसकी मदद जरूर करता।